सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू। सो हाय फ्रेंड्स, बेसिकली आज हम लेके आए हैं आपके लिए रेड क्रॉस। और ये आप देख पा रहे हैं, पहला मैंने ग्रीन क्रैकर लिया है। ये देखिए आप लिखे हैं पेस्को नागपुर का लाइसेंस है और CSIR NEARI इंडिया अप्रूव्ड है ये। और इसका अप्रूवल इनको मिला है 10/5/2019 को, मतलब 5वें मंथ में इनको लाइसेंस मिला है इसका। और ये पहला है ग्रीन क्रैकर। ओके, सो आपके लिए मैं लेके आया हूँ ग्रीन क्रैकर। इसको ओपन करते हैं। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसका प्राइस। तो आप देख पा रहे हैं इसका प्राइस कुछ लगभग मेंशन्ड है यहाँ 2050 रुपये। ओके, और 17 मई 2019 का ये मैन्युफैक्चर्ड है और इसकी कॉस्टिंग मुझे पड़ी है अराउंड 500 रुपये। तो इसे ओपन करते हैं, हमारा पहला ग्रीन क्रैकर। तो लगभग कुछ ऐसा लगता है ये देखिए आप, ये है हमारा ग्रीन क्रैकर सोनी का। ये आप देखिए क्लास 7 डिवीजन 2 ऑथराइज नेम शेल। सो इसका नाम है रेड क्रॉस के नाम से है। सो इसको चला के देखते हैं कैसा है हमारा सोनी का ग्रीन क्रैकर। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू।